إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سورة آل عمران کی یہ آیت نمبر 102 ہے اور یہ ان آیات میں سے ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبات میں اپنے واعظ و ارشاد میں پڑھا کرتے تھے، تلاوت کیا کرتے تھے۔ اور آپ سنتے ہیں کہ ہر جمعہ میں جمعہ کا خطبہ ہو یا خطبہ نکاح ہو، خطبہ نکاح جسے خطبۃ الحاجہ بھی کہا جاتا ہے اور وہی خطبہ مسنونہ کہلواتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن اسی خطبہ سے آغاز فرمایا کرتے تھے اور نکاح کا خطبہ وہیں سے شروع ہوتا ہے۔ اور اسی طرح عموماً جو درس کے شروع میں خطبہ ہوتا ہے، بہت سارے علماء بکثرت یہ مکمل خطبہ پڑھنے کے بعد درس شروع کرتے ہیں۔ انہی آیات میں سے ایک آیت یہ ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ اے ایمان والو، اللہ سے اتنا ڈرو، اللہ کا اتنا تقوی اختیار کرو جتنا کہ اسے ڈرنے کا حق ہے۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں ہرگز موت نہ آئے سوائے اس کے کہ تم مسلمان ہو۔ تموتن، یہ لفظ جو ہے یہ نون شد والا، اسے نون مبالغہ، نون تشدید والا، تموتن تم ہرگز ہرگز نہ مرو، الا وانتم مسلمون سوائے اس کے کہ تم مسلمان ہو۔ ہم میں سے کوئی شخص جانتا ہے کہ میں مسلمان مروں گا یا نہیں؟ کوئی نہیں جانتا۔ کتنے ایسے واقعات ہمارے سامنے ہیں کہ کافروں سے گھروں، کافروں کے گھروں سے اٹھ اٹھ کر مسلمان ہو کر اسلام میں آ رہے ہیں، اور کبھی کبھی آپ یقیناً یہ پڑھتے سنتے ہوں گے کہ فلاں قادیانی ہو گیا، اسلام سے نکلا، مرتد ہو گیا، فلاں کسی مال و دولت کے جھانسے میں آ کر عیسائی ہو گیا۔ اور مال و دولت کے جھانسے میں آ کر عیسائی تو بہت ہوتے ہیں، ان کی باقاعدہ ایک مشنری کام کر رہی ہے جس کا کام ہی یہ ہے کہ لوگوں کا تعاون کرو، آدمی بھوکا مر رہا ہے اسے دبا کے کھلاؤ، اسے کھلا کھانا پینا دو اور اسے دعوت دو کہ کہاں پھنسے ہوئے اسلام میں، بھوکے مر رہے ہو ہمارے پاس آؤ، تمہیں نوکری بھی دیں گے، تمہیں چھوکری بھی دیں گے، تمہیں کھانے پینے کے لیے۔ اب انسان ہے، کمزور ہے، خلق الانسان ضعیفہ، انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے، جب ادھر سے یہ جہاں سے آتے ہیں تو یہ ادھر لڑک جاتا ہے۔ کبھی بھی اپنے دل میں یہ یقین کر کے نہ بیٹھ جائیں کہ میں 100% پکی بات ہے کہ مسلمان ہی مروں گا، پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، لیکن حسن خاتمہ کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ آپ لوگ یہاں عربوں سے
उठते बैठते कभी ना कभी ये दुआ यकीनन सुनते रहते होंगे, अल्लाहुम्मा अहसिन खातिमतना, अगर इतना नहीं तो अल्लाहुम्मा हुस्नुल खातिमा। जवानों में तो शायद ये बात कम हो, लेकिन थोड़े उधेड़ उम्र जो ढलती उम्र के लोग हैं वो तो ये लफ्ज बहुत इस्तेमाल करते हैं। माना क्या है कि या अल्लाह हम मुसलमान तो हैं, इस वक्त मुसलमान हैं, हमारा खात्मा भी इस्लाम पर। दुआएं मांगते तो हम सुनते हैं ना, या अल्लाह इस्लाम पे रखना, इस्लाम पे मौत आए, या अल्लाह ईमान पे रखना, ईमान पे मौत आए, और ये वही दुआ है, अल्लाहुम्मा अहसन खातिमतना, ऐ अल्लाह हमारा खात्मा अच्छा कर दे। और ये भी जहन में रखें कि खात्मा, हुस्ने खात्मा यही नहीं है कि आदमी सजदे में मर जाए, हुस्ने खात्मा यही नहीं है कि आदमी मस्जिद में फौत हो जाए, हुस्ने खात्मा यही नहीं है कि उसने रोजा रखा हुआ है और वफात पा गया। हुस्ने खात्मा यह है कि इंसान अपने दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला और दिल से, सिद्क के दिल से इस पर ईमान रखने वाला हो और फिर उसे मौत आ जाए। आदमी इत्तफाकिया उठा, मस्जिद में आ गया, नमाज पढ़ी, जैसे अभी आपने देखा जनाजे चार पढ़े गए और कुछ लोग जो मरने वालों के ज़हरा के कराबतदार थे, रिश्तेदार थे, चीखो पखार ख़वातीन में वैसे भी मशहूर है, किसी कमज़ोर दिल वाले को अटैक हुआ और मस्जिद में ही वो बेचारा भी चल बसा, और वो आया था सिर्फ जनाजा पढ़ने के लिए, वो नमाजें भी नहीं पढ़ा करता। ऐसे लोग हैं या नहीं? मस्जिद में आए सिर्फ जनाजा के लिए, पांच वक्त की नमाज के लिए नहीं आते, जुमा के लिए नहीं आते, क्योंकि जनाजा है इसलिए मस्जिद में जाना है, आया हार्ट अटैक फौत हो गया। ये हुस्ने खात्मा नहीं होगा, क्योंकि वो तो बेनमाज आदमी इत्तफाक से आ गया। सही मानों में मुवहिद हो, तौहीद इलाही पर उसका मुकम्मल ईमान हो और अमल साले करते करते सजदे में मर जाए, मस्जिद में मर जाए, रोजे की हालत में मर जाए, तब जाके हुस्ने खात्मा होगा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया है वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, तुम उस वक्त हरगिज हरगिज उस वक्त तक ना मरो जब तक कि तुम मुसलमान ना हो। अब हमें तो मालूम नहीं कि हम मुसलमान मरेंगे या नहीं, तो हमें करना क्या होगा? अरबों में एक बड़ी मशहूर कहावत है, मन शब्बा अला शे शाबा अले, जो आदमी जिस किस्म के काम करतूत पर जवान होता है उसी पर बूढ़ा होता है और उसी पर मरता है। और ये मारूफ बात है, कभी कभी इनकलाब आते हैं कि बदकार आदमी नेक हो गया, और कभी कभी इसके बरअक्स भी इनकलाब आता है कि एक बदकार आदमी नेक और नेक आदमी बदकार, ये होता है। लेकिन आम तौर पर जो नेक है वो नेकी की तरफ ही चला जाता है, जो बद है उसका उसी बुरी हालत में ही खात्मा होता है। लिहाजा हमें ये चाहिए कि हम हर वक्त ये कोशिश करें कि या अल्लाह हमारा अगला कदम दीन पर हो, इस्लाम पर हो, वो किसी भी मामला में हो। शादी करनी है, इस्लामी रंग में शादी हो। हमारी शादियां जिस रंग में होती हैं आपको भी मालूम है, हमें भी मालूम है, हमारी शादियों में हिंदुओं का रंग ज्यादा होता है, और हिंदुओं का रंग इसलिए ज्यादा है कि हमारे यहाँ हिंदू ही ज्यादा हैं, ज्यादा रहे हैं। शायद कहीं ईसाई ज्यादा होते तो ईसाइयों का रंग ज्यादा होता। हमारे माहौल में दाएं बाएं हिंदू हैं, थे पुराने चले आ रहे हैं, मुसलमानों की शादियों में बहुत सारा रंग हिंदुओं का नजर आता है। हालांकि ये ऐसे मुबारक मौके हैं, शादी है मुबारक मौका, ईसाइयों वाले काम, और मर्ग गम का मौका है हिंदुओं वाले काम। ईसाइयों वाले, हिंदुओं वाले, किसी भी तरह के लोगों वाले काम जो हैं वो हम करते हैं। हमें चाहिए कि जो भी कदम उठाएं वो इस्लामी रंग में हो, जो भी कदम उठाएं
अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में हो। अगर इस अंदाज से आप अपना वक्त गुजारते हैं, पता तो हमें नहीं, लेकिन नहीं अगर इस अंदाज से चलते जाएंगे तो इंशाल्लाह खात्मा बिल खैर हो जाएगा। तवक्को की जा सकती है या नहीं? लेकिन अगर हमारा कदम ही डगमगाता रहे, कभी इधर कभी उधर, चार दिन नमाज पढ़ ली, छह दिन छोड़ दी, कभी बड़े पक्के नमाजी, कभी बिल्कुल ही पक्के बेनमाज, हमारे यहां से लोग हैं या नहीं? देखते देखते लगता है कि माशाल्लाह हमारी नमाजें या हमारे औकात इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है, और कुछ ही अरसे के बाद नजर आता है कि वो शख्स तो मस्जिद में नजर नहीं आता। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इतना ज्यादा आप अपने ऊपर इतना ज्यादा बोझ ना डाल लो कि तुम थक जाओ। तुम थक जाओगे, अल्लाह कभी नहीं थकता। तुम उकता जाओगे, अल्लाह कभी नहीं उकताता। जितनी भी उसकी बात करो वो तो उकताता नहीं, लेकिन इंसान उकता सकता है, छोटा ही क्यों ना हो, लेकिन अमल मुसलसल करते रहो तो खात्मा बिल खैर का इंशाअल्लाह यकीन आ जाएगा। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि वो काम अहब्बुल आमाल इलल्लाह ताला, सही बुखारी मुस्लिम की हदीस, अहब्बुल आमाल इलल्लाह ताला अदवा मुहा व इन कल्ला, अल्लाह को वो अमल सबसे ज्यादा प्यारे हैं वो चाहे छोटे ही क्यों ना हो लेकिन मुसलसल। हमारे यहां एक नजरिया है, कहते हैं जी तहज्जुद या शुरू ना करो और अगर शुरू कर लो तो फिर छोड़ना नहीं। कुछ इस अंदाज से आदमी को जकड़ने की कोशिश करते हैं कि ये तहज्जुद के करीब ही ना आए। ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला तौफीक देता है हफ्ते में एक दिन, हफ्ते में दो दिन, रोज रोजाना तहज्जुद पढ़ें। लेकिन कुछ काम ऐसे हैं कि वो इससे बहुत आसान है और उन पर पाबंदी करना भी हमारे लिए बड़ा आसान है। मिसाल के तौर पर हमारी नमाजों के साथ सुन्नत मौकदा है, पांचों नमाजों के साथ सुन्नत मौकदा है या नहीं? फजर के साथ दो हैं, जुहर के साथ शुरू में चार बाद में दो, या शुरू में दो और बाद में दो, मगरब के बाद दो, इशा के बाद दो, और वितर हैं, और कोई नहीं, अलग से तहज्जुद नहीं, अलग से आप नवाफल नहीं पढ़ते। कम से कम नमाज के लिए जब आप आते हैं तो नमाज तो पूरी पढ़ लिया करें। अगर आप सिर्फ ये जो 12 रखते हैं, सुन्नत मौकदा 12 रखते हैं, जोहर से पहले 4 हों तो 12, और अगर जोहर से पहले 2 पढ़ें तो 10, और दोनों अहादीस सही हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो आदमी इन 12 या 10 रकतों पर पाबंदी कर ले, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। हम अगर पूरी नीयत के साथ, हमारी नीयत में कमजोरी कब आती है? अच्छे भले हम अपने मुल्क से, पाकिस्तान से, इंडिया से पूरी नमाज पढ़ते हुए आ रहे होते हैं, बल्कि हमारे यहां तो पूरी से भी थोड़ी ज्यादा पढ़ते हैं। पाकिस्तान इंडिया में तो इशा की 17 रखते हैं, 17 से कम हो तो समझे कि इसने किया ही कुछ भी नहीं, और कुछ लोग बेचारे फिर 17 के नाम से डरते मस्जिद में नहीं जाते, वो इतनी लंबी नमाज कौन पढ़ेगा, वो स्मार्ट किस्म की नमाज के कायल। 17 ना सही, लेकिन जो सुन्नत मौकदा के साथ नमाजें हैं वो पूरी पढ़ते हुए यहां आते हैं, उन्हें यहां नजर आता है कि सलाम फेरने के बाद बड़ी दुनिया उठ के चली जाती है। सऊदी जा रहा है, यमनी जा रहा है, सुडानी जा रहा है, हिंदी जा रहा है, पाकिस्तानी जा रहा है, बंगाली, मैं भी 2-4-10 दिन तक इंतजार करूंगा कि 2-4 रखते हैं पढ़ लूं, नहीं तो मैं भी उठ के चल देता। हमारा एक दूसरे को देखकर गलत काम जिसमें कुछ आसानी नजर आती हो उस तरफ हमारा ख्याल बहुत जल्दी जाता, और हम ये भी समझ लेते हैं कि शायद ये जो चले गए ये सुनते पढ़ते नहीं,
ऐसा हरगिज नहीं है। उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सुनते घर में जाके पढ़ते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी यही है कि सुन्नतें घर से पढ़ के आएं और सुन्नतें घर में जाके पढ़ें। अगर हो सके तो पहली सुन्नतें घर से पढ़ के आएं, बाद वाली घर में जाके पढ़ें। और अगर कोई ऐसा समझता है कि मुझे शायद ना हो पाए, मस्जिद में पढ़ ले, कोई हर्ज नहीं है, जायज़ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मस्जिद में भी पढ़ी है, बल्कि बाज अहले इल्म ने लिखा है कि हमें सुन्नत मुअक्कदा खास तौर पर जो मस्जिदों के इमाम हैं, खतीब हैं, मस्जिदों के खादम हैं, मस्जिदों से मुतालका लोग हैं, उन्हें कभी कभी तो ज़रूर मस्जिद में सुन्नतें पढ़नी चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कि ये सुन्नतें भी हैं। अब ज़ाहिर है कि वो भी नहीं पढ़ेंगे, जिनको मालूम है कि घर में सुनते पढ़ना सवाब है, वो भी सारे घर में पढ़ेंगे, तो फिर हमारा दिल तो ललचाएगा, हम तो कहेंगे कि भाई ठीक है, समाट सी नमाज पढ़ी, फर्ज पढ़े, सलाम फेरा, उठ के चल दिए। ऐसे नहीं, छोटा ही अमल सही लेकिन मुस्तकिल कर लें। आम नवाफिल ना सही, आप नमाज इशराक नहीं पढ़ते ना सही, आप सलातु दुहा या चाशत नहीं पढ़ते ना सही, सलातुल अवाबीन नहीं पढ़ते ना सही, कम से कम नमाज के साथ वाली सुनते तो पक्की कर ले, जो नमाज के साथ। और ये कोई इतना बड़ा अमल नहीं, वुजू आपने किया, यही काम किया है, मस्जिद में चल के आप आ गए, मस्जिद में जमात के साथ शरीक हो गए। अब दो रकतें मिसाल के तौर पर बाकी हैं, सलाम फिरने के बाद दो रकतें बाकी हैं, मगरिब के बाद दो हैं, ईशा के बाद दो हैं, और इन दो रकतों से घबराते हुए आप फौरन उठ के चल दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अदवा मुहावा इन कल्ला अहब्बुल आमाले इलल्लाह, अदवा मुहावा इन कल्ला, काम चाहे छोटा ही क्यों ना हो लेकिन मुसलसल। अगर इस अंदाज से हम अमल करेंगे तो इंशाल्लाह खात्मा बिल खैर होने की तवक्को हो सकती है। हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत सारी नेमतों से नवाजा हुआ है, जिनमें से एक नेमत यह भी है कि उसने हमें उम्र छोटी दी, लेकिन काम छोटे छोटे करने पर अजर व सवाब बहुत बड़े बड़े दिए। और कभी कभी तो ऐसा है कि कुछ करना भी नहीं पड़ता और सवाब मिल जाता है। सहाबी पूछता है, या रसूलल्लाह सदका क्या करो? आपने फरमाया, जो तुम्हारे पास है सदका करो, माल है सदका करो। वो कहता है कि अगर किसी के पास माल नहीं है, आपने फरमाया कुछ काम करो और कुछ कमाओ और उसमें से कुछ दे दो। कहता है कि अगर आदमी के पास कमाने की, कुछ करने की भी हिम्मत नहीं है, तो आपने फरमाया कि अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करो, लोगों को अच्छा काम बताओ, बुरे काम से रोको, ये भी तुम्हारे लिए सदका है। अल कलिमा तो तय्यबा तो सदका, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलग से भी फरमान है कि कलमा तय्यबा, किसी को अच्छी बात कहना ये सदका है। कहता है कि अगर मैं ये भी ना कर सकूं, साहबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने हमारे लिए बहुत सारे अच्छे अच्छे दरवाजे खोले हुए हैं, देखें आदमी कहां तक जा रहा है। या रसूलल्लाह पैसा नहीं, मजदूरी करने की ताकत नहीं, मैं आलम नहीं कि मैं अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करूं, या छोटे पैमाने पर भी मेरी इतनी मालूमात नहीं है कि मैं लोगों को अच्छे काम बताऊं, बुरे कामों से रोकूं, मैं क्या करूं, क्या सदका करूं? तो आपने इरशाद फरमाया कि लोगों को अपने शर से महफूज रखो, ये भी तुम्हारे लिए सदका है। कोई खर्च आया, कोई वक्त नहीं लगा, कोई पैसा नहीं आया, कुछ भी नहीं, ठेंग लगे ना फटकड़ी और कहते हैं रंग चौका, कोई खर्च नहीं, कम खर्च बाला नशीन में तो खर्च है ना, यहां कोई भी खर्च नहीं, सिर्फ अपने शर से लोगों को महफूज रखो। और शर से महफूज रखने के लिए क्या है? मालदार आदमी है,
वो अपने मजदूरों को, अपने अंडर काम करने वाले लोगों को सताता है, परेशान करता है, बिलावजह शर पैदा कर रहा है या नहीं, लोगों को अजियत पहुंचा रहा है। वो अगर अपना पैसा अल्लाह की राह में खर्च नहीं कर सकता तो कम से कम लोगों को अपनी अजियतों से महफूज कर दे, उसका यह भी सदका। और कुछ लोग वो हैं कि वो हाथ से मार नहीं देते किसी को, उसकी तनहा काट के तकलीफ नहीं देते, बड़े अजीबोगरीब किस्म के शर होते हैं, कोई खास वजह नहीं, तुम्हारी एक महीने की तनहा कट गई, तुम्हारी 10 दिन की तनहा कट गई, तुम्हारा ये हो गया वो हो गया, अजीब किस्म की सजाएं हैं। आदमी खून पसीना एक करके 30 दिन काम करे, तुम्हारी 10 दिन की तनहा कट गई, क्यों, तुमने फलां दिन ये किया। ये अजीतें हैं, ये शर है जो दूसरों को पहुंचाया जा रहा है। और एक शर वो है कि उसमें कोई हरकत नहीं, जैसे स्वाब बगैर हरकत के आ रहा है, बगैर खर्च के आ रहा है, उसी तरह कुछ लोग शर भी ऐसा करते हैं कि कुछ भी नहीं करना पड़ता। किसी पर नेमत देखी, किसी के पास नेमत देखी, फौरी तौर पर दिल में वो आ गया कि ओहो ये इसको मिला, ये इतनी बड़ी गाड़ी इसकी है, ये इतना बड़ा घर इसका, दिल ही दिल के अंदर आग लगी हुई है, अल्लाह के बंदे तुम्हें क्या हो गया, तुम्हारी जेब नहीं काटी गई, तुम्हारी कोई दौलत उठा के नहीं ये ले गया, ये अपनी कमाई से ये जैसे भी इसने बनाया। देखो खुशी के साथ, माशाल्लाह तबारक अल्लाह बारक अल्लाह फीक, हमारे यहां ये कलिमा ना होने के बराबर है। अरबों में ये भी एक बहुत अच्छी बात है, आप देखेंगे उठते बैठते कुछ तो ज्यादा ही अच्छी हैं, जैसे मैंने पहले कहा रही है, कुछ नमाजें पढ़ते हैं थोड़ी सी, कुछ ज्यादा पढ़ते हैं, कुछ बहुत ही ज्यादा पढ़ते हैं, इस तरह अरबों में कुछ आदतें अच्छी हैं, कुछ ज्यादा ही अच्छी हैं, उनको छोड़ना जरूरी है। तस्बीह बहुत इस्तेमाल करते हैं, पहले तो सिर्फ अरब किया करते थे, अब हमारे भाई भी करते हैं तस्बीह, देखेंगे आप, थोड़ा सा अच्छा काम है ना, किसी के मजदूर बेचारा क्या तस्बीह हाथ में रखेगा, थोड़ा सा काम अच्छा है हाथ में तस्बीह है, चलते फिरते उठते बैठते ऑफिस में कॉरिडोर में तस्बीह हाथ में है, बाथरूम में जाते हुए जेब में डालते हैं, वरना हाथ में रहते हैं। ये कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही नेक बनने वाली बात है। तस्बीह करनी है, तस्बीह को पहली बात ये कि ये तस्बीह जो हमारी है ये सुन्नत से साबित नहीं है, पहली बात बेशक ये तस्बीह सुन्नत से साबित नहीं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा तस्बीह अपनी उंगलियों पर की, और उंगलियों के बारे में फरमाया इन्नहा मुस्तंतिखात, उंगलियां उंगलियों के पौरे ये क्यामत के दिन बोल कर तुम्हारी गवाही देंगे। तस्बीह के बारे में नहीं कहा, हमारे यहां तो मैयत हो जाए तो मालूम है ना क्या हो, पूरी सफ जहां तक है दरम्यान में सफेद कपड़ा है और ऊपर खजूर की गुठलियां, बोरियों के हिसाब से गुठलियां रखी हुई हैं, जिनका शरीयत में कोई जिक्र नहीं मिलता। तस्बीह करें तो अपने हाथ पर, अब वो चलते फिरते घुमाते बातें करते भी तस्बीह हाथ में, और दाने फेंकते भी नजर आएंगे, गालियां भी बक रहा है दाने भी फेंक रहा है, साथ साथ पत्नी वो भी गिन के ही वो गालियां देता है, ये हद से ज्यादा वाली बात। हमारे यहां ये लोग बड़ी जल्दी इख्तियार कर लेते हैं ये चीजें, हमारे लोग भी अब देखा देखी ये कर रहे हैं, जबकि तस्बीह इस तरह की चाहिए नहीं, लेकिन इस हद से बड़ी हुई आदत के अलावा बेहतरीन आदत अरबों में ये है, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अल्लाह अकबर, चलते फिरते उठते बैठते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हमारे यहाँ कुछ कलिमात ऐसे हैं कि अगर आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कह दें तो शायद सामने वाला नाराज हो जाए, क्यों मुझे शैतान समझ लिया है, जबकि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद क्या है, कंजुन मिन कुनूज़िल जन्ना,
जन्नत के खजानों में से एक खजाना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जन्नत के खजानों में से। हमारे ये लफ्ज निकलता नहीं, जरा किसी को तकलीफ हो जाए हाय वाय शुरू करेंगे, चीख पकार शुरू करेंगे, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन नहीं पढ़ेंगे। और ये कब पढ़ते हैं? जब कोई मर जाए। बस हमने ये समझ लिया कि ये कब है, जब कोई फौत हो जाए, जबकि हकीकत ये नहीं है। ये हर छोटी बड़ी तकलीफ पर आप पढ़ सकते हैं, पढ़ना चाहिए। कुरान करीम सूरह बकरा आप वो आयत सुनते रहते हैं, वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुई व नक्सि मिनल अमवाल वल अनफुसि वस समरात व बशिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमतुन व उलाइका हुमुल मुहतदून। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए को नहीं कोई भी मुसीबत, अब मुसीबत मौत ही सिर्फ मुसीबत है। आगे पीछे तो हम जरा कोई ऊपर नीचे एक दो मुश्किलात आ जाए तो कहेंगे कि मुसीबतों ने तो हमारा घर ही देख लिया। उस वक्त हर बुरे काम, हर तकलीफ दे काम मुसीबत है, लेकिन जब बारी इन्ना लिल्लाह की आएगी तो ये मरने पर ही सिर्फ रख दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया है वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम हरगिज ना मरो इल्ला ये कि तुम मुसलमान हो। हम नहीं जानते कि हम मुसलमान मरेंगे या नहीं, लेकिन हमें करना क्या है? अपने आप को मुसलमान रखना है। बच्चा जिस किस्म के हालात में जन्म लेता है और फिर परवरिश पाता है, जवान भी अमूमन उन्हीं हालात में होता है, और जिस किस्म के काम करते हुए वो जवान होगा, बुढ़ापा भी उसी हाल में आएगा, और जिस हाल में बुढ़ापा आएगा मौत भी उसी हाल में आएगी, और जब मौत उसी हाल में आएगी तो वो उठाया भी उसी हाल में जाएगा। हमारे जिस तरह यहाँ है ना, मनशब्बा अलैहि शाबा अलैहि, जो किसी जिस किस्म के काम या हरकत या करतूतों पर जवान होगा उसी पर बूढ़ा होगा, यानी उसी पर मरेगा। हमारी पंजाबी में उर्दू में मिसालें मौजूद हैं, पंजाबी में उर्दू में इसके बरक्स मिसालें मौजूद हैं, लेकिन हमें अपने जहन में ये ख़ास तौर पर रखना चाहिए कि जिस उम्र में भी कोई है, जवान है, पता तो नहीं है ना कब क्या होने वाला है, ये ज़रूरी नहीं है कि बूढ़ा ही पहले मरेगा। किसको कब मौत आ जाए, आज तो बिल्कुल ही मौत जो है वो दरवाजे पे खड़ी रहती है। आप गाड़ी को स्टार्ट करें कहाँ तक जाएंगे वो जानता है, कितना गाड़ी चला पाएंगे, कब कोई आ मारेगा, कब आप किसी को जा मारेंगे, कब क्या होगा पता ही नहीं होता। अपनी मौत को हर वक्त याद रखें और अपने आमाल में कुछ ऐसा रंग रखें, बहुत बड़े बड़े आमाल ना सही, नवाफल सुनते मौकदा ये पढ़ते रहें, कुरान करीम की तिलावत करते रहें। हमने कुरान करीम को रमज़ान के लिए रखा हुआ है। अभी आप किसी वक्त सर्वे करके देखें, अभी आपको हमारे घरों में कुरान मजीद करीब करीब नहीं मिलेगा, ऊंचा ऊंचा करके मिलेगा, क्योंकि रमज़ान गुजर गया और हमने फिर उसको लपेट के अच्छी तरह रख दिया है कि पीछा ना हो, गुस्ताखी होती, बेअदबी होती है। यहाँ पीछे की बेअदबी नज़र आती है कहीं आपके? क्या समझें ये लोग बेअदब हैं या यहाँ हम भी सारे बेअदब हैं? देखो कुरान मजीद जगह जगह पड़े हैं, निकलते हुए पीछा होता है, और यहाँ नहीं, जगह जगह मस्जिदें भरी हुई होती हैं कुरान करीम से, और शेल्फ में छोटी छोटी आगे की तरफ टेक लगा लें, पीछे कुरान करीम की लाइनें लगी हुई हैं। बेअदबी ये है कि कुरान करीम को पढ़ा ना जाए, बेअदबी ये है कि कुरान करीम को अपनी दस्तरस से दूर कर दिया जाए, बेअदबी ये है कि कुरान करीम पर अमल ना किया जाए। ये बेअदबी नहीं है कि पीछा ना कहीं हो जाए। रमजान में कुरान नहीं, रमज़ान में भी कुरान और बाकी अयाम में भी कुरान, कुरान रमज़ानुल मुबारक में एक मर्तबा सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह आया था, उसके बाद क्या वही एक मर्तबा खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी नाजिल हो गया था? ये तारीख तो आप जानते हैं ना,
कुरान करीम आयत आयत सूरत सूरत थोड़ा थोड़ा करके 23 साल में नाजिल हुआ। 23 साल, तो 23 सालों में कभी किसी दिन कुछ नाजिल हुआ होगा, कभी किसी दिन कुछ नाजिल हुआ होगा। हमें चाहिए कि सिर्फ रमज़ान के लिए कुरान को ना रखें, कुरान को खोला करें, कुरान को पढ़ा करें। आज तो बड़े अच्छे अच्छे प्रोग्राम आपके मोबाइलों में आ चुके हैं, इतनी ज़्यादा तकल्लफ या मेहनत की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। मोबाइलों के अंदर ऐसी चीज़ें मौजूद है कि आप इसको फिट कर लें, एक घंटे के बाद कुरान खुल जाए, दो घंटे के बाद खुल जाए, 6-12 जब जितना भी टाइम आप लगा लेंगे उतने के बाद आपकी स्क्रीन पर कुरान करीम आ जाएगा। एक आयत आ गई, उस आयत को पढ़ के रखना चाहें तो आपकी मर्जी, और उसी के नीचे नेक्स्ट अगली आयत चाहें तो उसी वक्त आपके पास टाइम है 2, 4, 6, 10, 20 आयत पढ़ लीजिए, सपारा पढ़ लीजिए। अगर आपकी आयत आगे निकली प्रीवियस, पीछे जाइए, आयत मौजूद है, बंद करना है, डन का बटन मौजूद है, बंद कर दें। आज तो हमारे पास कुरान करीम से ताल्लुक रखने के लिए बहुत सारी चीज़ें आ गई, लेकिन कुरान करीम के साथ हमारा ताल्लुक वही वाजबी से। रमज़ान आ गया तो तरावीह भी पढ़ेंगे, नफल ही है ना, वो भी फर्ज तो नहीं है, लेकिन पढ़ेंगे टिका के कुरान करीम पढ़ेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र चलते फिरते उठते बैठते करते रहना चाहिए। ये जो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आम तौर पर यही जिक्र के कलिमात हैं। इन कलिमात को मौका बा मौका, सिर्फ नमाज के वक्त चलते फिरते उठते जिस लफ्ज़ को भी आप चाहें 2, 4, 6 मरतबा कहें, अजर व सवाब। अगर आप पैसा खर्च नहीं कर सकते तो अपनी ज़बान से तो कुछ ना कुछ कह सकते हैं ना, ये भी फ्री वाला काम है। जिस तरह अपने शर से बचाने में सदका है, लोगों को अपने शर से बचाएं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी सदका है। इसी तरह अपनी ज़बान से कलिमात कहें, कोई ख़र्चा नहीं, कोई वुजू की भी ज़रूरत नहीं है कि आप वुजू करके ही सुभान अल्लाह कहें। वुजू है ठीक है, नहीं है ठीक है, हर हाल में चलते फिरते उठते बैठते आप ये दुआया कलिमात और ये जिक्र इलाही की कलिमात कह सकते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है, काना यज़्कुरुल्लाह फी कुल अहयानिही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर वक्त में अल्लाह का जिक्र करते रहते थे। तो ये कोई जरूरी तो नहीं था ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त वुजू से होते थे, आपका वुजू भी टूटता था, आप भी वुजू किया करते थे। तो आपने ये हमारे लिए एक मिसाल बना दी कि उठते बैठते चलते फिरते अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए। अगर ये सिलसिला जारी रहे तो ये बहुत ही बड़ी बात है। और सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन जैसे जैसे किसी के पास टाइम था, जैसी जैसी किसी की हालत थी, एक मिसाल सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की देखा, सहाबा में से हर आदमी अपनी ताकत के मुताबिक जो कुछ कर सकता था, जितनी जान हमें प्यारी है उतनी उन्हें भी प्यारी थी। जान तो सबको प्यारी है ना, मुसलमान हो काफिर हो, काफिरों को तो हमसे भी ज्यादा प्यारी है, क्योंकि उन्हें मालूम है कि मर गए तो मर गए, उठाएंगे जला के, उस जलने से शायद तो थोड़ा बहुत डरता होगा, फिर कहते हैं कि मर गया तो फिर जलने से क्या है। मुसलमान को अपनी जान बहुत प्यारी है कि अच्छी जिंदगी गुजारे, अच्छे तरीके से इस जान का इस्तेमाल करे ताकि आखिरत में इसे कुछ मिले। सहाबा इकराम को भी जान बड़ी प्यारी थी, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पर जान कुर्बान करने के लिए वो तैयार रखते थे। क्या वो अपना माल बचाते? आपने इशारा किया हमें पैसा चाहिए, जिसके पास जो कुछ था उठा के ले आए। बहुत सारी मिसालें मौजूद, सिर्फ एक मिसाल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की, सही मुस्लिम में हदीस है, आपने फरमाया मन अशबाह मिनकुम साइमन, देखिए अब एक ही इंसान है मजलिस में बैठे हुए हैं, पूछा कि आज तुम में से रोजा किसने रखा है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं आना
या रसूल अल्लाह मैंने रोजा रखा हुआ। आना का लफ्ज जो है ना, आना अनानियत, अनानियत खुद पसंदी, मैं कहते हैं ना, हमारे यहाँ ईद उल अज़हा के करीब आके ये बात बहुत आती है कि हम बकरियाँ और गायियाँ और ऊंट तो कुर्बान करते हैं, मैं कुर्बान नहीं करते। मैं भी तो बकरी करती है ना, तो हम भी बड़ा मैं करते हैं। कोई भी काम है, बड़ी हवा भर जाती है, मैंने ये किया, मैंने वो किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु वो शख्स हैं कि उनके अंदर ये हमारे वाली मैं नहीं थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल पूछा है, सवाल का जवाब देना है, क्या करते हैं आप? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा सहाबा कराम का और हमारा फ़र्क देखें, मैं उन्होंने भी कहा लेकिन हमारी मैं नहीं। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी की चादर ज़मीन पर लटकती हुई लगे या टखने से नीचे जाए वो जहन्नमी है। मा असफल मिनल काबैन फहुवा फिन्नार, जिसका पैजामा, चादर, धोती, पैंट, पैजामा, कोई चीज़ भी जो पहने हुए है, अगर वो टखनों से नीचे जाए फहुवा फिन्नार, तो वो जहन्नमी है। या वो कपड़ा जहन्नम में जाएगा और साथ कपड़े वाले को लेके जाएगा। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु, उनका पेट थोड़ा बड़ा था, दार के उम्र के साथ साथ हो जाता है, बाज़ लोग उम्र के साथ भी नहीं वैसे भी हो जाते, तो वो चादर जो बांधते थे वो बड़ी कोशिश करके खींच के रखते, फिर ढीली हो गई, पेट के बड़ा होने की वजह से कोई ना कोई प्रॉब्लम। तो जब हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उस्मान परेशान है चादर को संभालने के चक्कर में, तो फरमाया उस्मान तुम उन लोगों में से नहीं हो। आप अंदाज़ा करें कि कौन शहादत दे रहा किसके बारे में। उस्मान तुम उन लोगों में से नहीं हो जो तकब्बर के साथ कपड़ा नीचे लटका देंगे, तुम्हारी मजबूरी है, तुम उन लोगों में से शुमार नहीं होगे। अबू बकर सिद्दीक ने भी मैं कहा लेकिन हमारे वाली मैं वहाँ नहीं थी, वहाँ मैं थी जिसको कहें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवाल के जवाब के तौर पर, मन असबाह मिनकुम साइमन, रोजेदार आज कौन है? फरमाया मैं। मन ताबिया मिनकुमुल यौमल जनाजा, आज तुम में से जनाजा किसने पढ़ा है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं मैंने जनाजा पढ़ा है। और देखे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है हम लोगों पर, इस मस्जिद में हमें जुमा पढ़ने का मौका मिलता है और हर जुमे अमूमन, कभी कभी नहीं होता, अमूमन 1, 2, 3, 4, 6 जनाजे होते हैं। और जनाजे में शिरकत करने से भी हमारे बाद भाई लापरवाही करते हैं, उठे सलाम फेरा और निकले चले जा रहे हैं, जबकि सलाम फेरने के बाद एक आध मिनट के अंदर अंदर जनाजा शुरू हो जाता है। और जनाजे की नमाज चाहे कोई कितनी लंबी दुआएं मांग ले, 2 से 3 मिनट के अंदर नमाज खत्म हो जाती है। यही टाइम लगेगा ना, आज कितने जनाजे थे? आज 4 जनाजे थे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने एक जनाजा पढ़ा उसे उहद पहाड़ जितने सोने को अल्लाह की राह में खर्च करने का सवाब मिलेगा, एक किरात। और किरात सहाबा किराम ने पूछा कितना होता है? आपने फरमाया जबले उहद के बराबर। 4 जनाजे पढ़े, 4 किरात के बराबर सवाब मिला। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब के नामे अमाल में ये सवाब दर्ज फरमाए। इतना बड़ा सवाब है, लापरवाही से सलाम फिर उठे चले जा रहे हैं, हालांकि ये बोर्ड लगे हुए हैं। जुमा के लिए आते हुए कोई भी आदमी किसी भी दरवाजे से दाखिल हो, ये बोर्ड नजर, बाकायदा वो लाल रंग के उस वक़्त लिखा हुआ होता है, यूजद अल जनाजा, तूजद अल जनाजा, कि आज जनाजा मौजूद है। फिर भी कभी कभी शेख साहब को कहना पड़ता है कि भाई वो देखते हैं सलाम फेर के इधर मुंह करते ही कि लोग भागना शुरू हो गए, तो वो तवज्जो दिलाते हैं कि जनाजा पढ़ के जाएं,
और एक जनाजे का इतना स्वाद है। लेकिन हमारे यहां वो भी नहीं है, उठे उठ के भाग गए। बाद लोगों को मजबूरी है, जरूरत है, ठीक है, उसको स्वाद छोड़ना बनता है, मजबूरी जरूरत है, निकलना है जाना है, उसके लिए दो तीन मिनट जो है वो बड़े कीमती है, मान लेते हैं। लेकिन एक आदमी ने यहाँ से निकल के फौरी तौर पर बाहर जाके गाड़ी के करीब या गार्डन में या कहीं भी खड़े होकर सिर्फ सिगरेट पीना है, इतना बड़ा स्वाद किस काम के लिए छोड़ गया? वो दो मिनट के बाद जाके पियो। अगर तुम नहीं छोड़ सकते, अव्वल तो ये है कि छोड़ो बदबूदार चीज, और जिसका इस्तेमाल गुनाह बल्कि हराम करार दिया गया, नमाज से फारग होते ही तुम उसी काम में घुसना चाहते हो। नहीं भी छोड़ सकते तो ये जनाजा पढ़ जाओ, स्वाब ले लो। मन ताबिया मिनकुम अल्यौम अल-जनाजा, आज तुम में से जनाजा किसने पढ़ा है? हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं अना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जनाजा पढ़ा है, यानी किसी दूसरी जगह पर जाके जनाजे में शिरकत की है। पूछा मन आतमा मिनकुम अल-यौम मिस्कीनन, आज तुम में से किसी मस्कीन को किसने खाना खिलाया है? हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं अना या रसूल अल्लाह, मैंने मस्कीन को खाना खिलाया। पूछा मन आदा मिनकुम अल-यौम मरीज़न, आज तुम में से किसी मरीज की इयादत किसने की है? यानी पता चला कि आदमी मरीज है, अस्पताल में है, वहां गया, घर में है, घर गया, जहां मौका था मुमकिन था उसकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए गया। सिद्दीक फरमाते हैं आना या रसूल अल्लाह, मैं गया हूं, मैंने मरीज की इयादत की है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामाते हैं मन इज्तमाअ फी इम्रिन इल्ला दखल अल-जन्ना, ये चीजें अगर किसी आदमी में जमा हो जाएं तो वो उस जन्नत में दाखिल हो गया। अब अहले इल्म ने लिखा है कि अगर ये चारों चीजें किसी में जमा हो जाएं वो बिला हिसाबो किताब, चार ये काम उसने कर लिए उसी दिन फौत हो गया, बिला हिसाबो किताब वो जन्नत में जाएगा। और बाद ने कहा कि उसे आठों दरवाजों में से किसी भी दरवाजे में दाखिल होने की इजाजत मिल जाएगी। और हजरत अबू बकर सिद्दीक को तो वैसे भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये मकाम दे रखा है ना, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के दरवाजों का तस्करा फरमाया इन्ना लिल जन्नत समानियत अबवाब, जन्नत के आठ दरवाजे हैं, इसमें है मिन्हा बाबुन युसम्मा अर-रियान, उनमें से एक दरवाजा वो है जिसका नाम बाबुर रियान है, ला यदखुल मिन्हु इल्ला साइमून, उसमें से सिर्फ रोजेदार दाखिल हो, बाबुर रियान। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु सुन रहे हैं कि आठ दरवाजे हैं, ये बाबुल जिहाद है, ये बाबुल सदका है, ये बाबुल सलाह है, ये बाबुल रियान है, तो दिल में आया या रसूल अल्लाह क्या कोई ऐसा भी होगा कि आठों दरवाजों से उसे पुकारा जाए? तो नबी अकरम से फरमाया नाम वो अर्जु मिन अल्लाह अन तकूना मिनहुम, मुझे उम्मीद है ऐ अबू बकर ऐसे लोग होंगे और मुझे उम्मीद है कि तू उनमें से है। अल्लाह ने तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बाने मुबारक से वैसे भी उन्हें ये बशारत दे रखी है, लेकिन यहाँ चार काम इकट्ठे कहा कि जिसने ये कर लिए, रोज़ा रखा, जनाजा पढ़ा, मिस्कीन को खाना खिलाया, मरीज की इयादत की, चार काम कर लिए, जिसमें चारों काम जमा हो गए वो जन्नत में दाखिल। कुछ कामों में थोड़ा सा वक्त लगेगा, अभी अस्पताल गए थोड़ा गाड़ी का पेट्रोल भी थोड़ा लग जाएगा, और कुछ काम है कि पड़ोस में मरीज है, ना कोई पेट्रोल लगने वाला है, ना लंबा वक्त, वैसे भी मरीज के पास जाके लंबा बैठना मुनासिब नहीं है। बाज़ उलमा कहते हैं कि मरीज के पास जाके बैठें तो उसके भी कुछ आदाब हैं, इतना ना बैठें कि वो तंग आ जाए कि यार अल्लाह इस आदमी को उठा यहाँ से, इयादत करने के लिए गया या मुझे बीमार करने के लिए आ गया, ये और बीमारी बढ़ा रहा है। एक अदब ये और एक अदब और है, बीमार के पास जाके फलां मर गया, आज फलां की मौत हो गई, वो मालूम है ना वो फलां, उसको वो फलां बीमारी थी, हाँ बेचारा आज फौत,
ऐसी कोई बात उसके पास ना करे। तो पहले बीमार है, आप जाके उसे मौतों की खबरें सुनाएंगे, आपकी इयादत का उसे फायदा होगा। वो तो बेचारा और बीमार हो जाएगा कि मुझे ये इतनी मौतें सुना रहे हैं, शायद मेरा खाता भी अब आ गया। हर काम के आदाब हैं, मरीज की इयादत करें तो उसके दौरान आपको ये ख्याल रखना होगा कि इस किस्म की बेतुकी बातें ना करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें मौका दिया हुआ है, कुछ देखें, ये सिर्फ दिल ही दिल से आप नियत कर ले, मैं किसी को शर नहीं पहुंचाऊंगा, अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल कर ले, दिल से वो मैं निकाल दें, तकब्बर वाली मैं जो है वो निकाल दें, ये सारे सदके हैं, ये सारे सवाब हैं, सारे अजर हैं, और इन पर यकीनन इंसान को अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये तवक्कु रखनी चाहिए, रख सकता है कि अल्लाह मेरा खात्मा बिलखैर करेगा। लेकिन एक आदमी खैर की तरफ हाथ ही नहीं बढ़ाता, खैर के कामों की तरफ उसकी नज़र ही नहीं जाती, तो फिर उसका क्या होगा। नेक अमाल की हद ये है, एक हदीस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शर्माते हैं कि तुम्हारा अल्लाह की राह में खर्च करना सदका आम जो है वो भी सवाब है, तुम गुलाम पर सदका करो, यानी गुलाम है किसी ने मुखातब गुलाम होते हैं, कुछ उसने अपने मालिक को दे के आज़ादी लेनी होती है, उसको सदका दिया वो भी सदका है, आम फिस बिल्ला सदका किया वो भी सदका है, आम लोगों पर सदका किया सदका है, और अपने घर वालों पर खर्चा किया, अपने घर वालों पर सदका तो नहीं कहा सकते हम, अपने घर वालों पर खर्चा किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सारे सदकों से ज्यादा सवाब इस सदके का, एक दरहम वहां, एक वहां, और एक वहां, और एक घर में, मैं सबसे ज्यादा सवाब उस दरहम का जो घर वालों पर खर्च करूं। अब इसका माना यह तो नहीं है ना कि घर वालों पर ही खर्च करेंगे, अब हम इधर उधर नहीं करेंगे। आपके सामने मिसालें सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम मौजूद हैं, नेक लोगों की मिसालें आज भी दुनिया भरी हुई है, नेक लोगों से लोग करते हैं। आप सदके की हद देखें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इन्नका लन तुन्फिका नफका तब तगी बिहा वजह अल्लाह, अगर तुम अल्लाह की रजा के लिए सदका करते हो, इल्ला उजरता अलैहा, आपको हर सदके का स्वाब मिलेगा, हत्ता मा तजअलु फी फमे इमरातिक, यहाँ तक के तुम अपनी बीवी के मुंह में लुकमा डालोगे तो वो भी सदका है। बीवी के मुंह में लुकमा, एक तो ये है कि अपने हाथ से भी कभी लुकमा खिला सकते हैं, ये तो आजकल बहुत चापलूसी होती है ना, मैं मेरे हाथ से पहले, वो मेरे हाथ से खाना चाहे ठंडा हो जाए। बहरहाल ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद में ये बात मौजूद है कि तुम्हारा अपनी बीवी के मुंह में लुकमा देना भी सदका है, मतलब ये कि बीवी के लिए कमा के लाओ, उसे खिलाओ, और जब बच्चे हो जाए तो तुम्हारा अहले याल पे खर्च करना सदका है। और सिर्फ इतना ही नहीं, दूसरी हदीस में, ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है जो मैंने अभी आपके सामने पढ़ी है, दूसरी हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम्हारा अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी करना भी सदका है। यहां आके आदमी जाहिर है कि एक मरतबा थोड़ा सा हिल जाता है कि ये क्या बात है, और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम में उनका माशरा भी तो बशरी माशरा था ना, वो भी इंसान थे, उनके यहाँ भी सोच और फिक्र इस तरह की थी। सहाबी कहते हैं या रसूलल्लाह, ये तो इंसान अपनी खुशी के लिए, अपनी अपने सुकून के लिए ये काम करता है, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर यहीं कहीं हराम जगह पर करता तो गुनाह होता नहीं होता। अर्ज किया कि गुनाह होता, फरमाया उस गुनाह से बचने के लिए अपनी बीवी से जमा किया, उसे इसका भी सदके और सवाब के बराबर सवाब मिले। सवाब कमाने की नीयत हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए बहुत दरवाजे खोल रखे हैं, माल के सदके में हैं, जवारे नफल नवाफल हैं, जबान की इबादतें हैं, दिल की इबादतें हैं, जिस किस्म की इबादत पे जब मौका मिले, जैसे जैसे वक्त मिले,
बारी बारी, कभी कोई कभी कोई कभी कोई, लेकिन अपने आप को अल्लाह का बंदा बनाए रखें। और ये कोई मखसूस वक्त के लिए नहीं है कि इबादतें रमज़ान में कर ली हैं, पूरा साल अब छोड़ दें। जो रब रमज़ान का है वही बाकी 11 महीनों का भी रब है ना, उसके सामने जवाब देना है। लिहाजा ख़ास औकात ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ास औकात बनाए, लेकिन बंदा शर्फ सिर्फ इबादत के ज़रिए हासिल कर सकता है, सिर्फ वक्त के ज़रिए नहीं। आदमी कहे रमज़ान है और रोज़ा रखे नहीं तो क्या शर्फ मिलेगा? रमज़ान में शर्फ है, रोज़े में शर्फ है, जो नहीं रखता उसका क्या हासिल? वो तो बेकार गया ना उसके लिए। और अगर वही आमाल हम बाकी याम में भी करते रहें, कभी रोज़ा रख लिया, कभी सदका खैरात कर लिया, कभी नवाफल पढ़ लिए, जिक्र अज़कार कर लिया, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये हमारी ज़िंदगी में होनी चाहिए। और इन छोटी मोटी चीज़ों का अगर तसलसल रखें तो फिर हमें यकीन हो जाएगा इंशाअल्लाह कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस्लाम पर मारेगा। हम उस वक़्त मरेंगे जब हम मुसलमान होंगे, खात्मा बिल खैर तभी होगा। और वाअबुद रब्बा का हत्ता याति यकल यकीन, सूरतुल हिजर की आखिरी आयत है 99। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाया कि जब तक मौत नहीं आ जाती तब तक अल्लाह की इबादत में लगे रहो। अब इबादतों की देखें कितनी अकसाम है। मैंने रेडियो जद्दा से एक अरसा तक एक प्रोग्राम मुसलसल दिया जिसका नाम ही ये था, अल इबादा फिल इस्लाम, इस्लाम में इबादत या इस्लामी इबादत। तो यकीन माने कि इस मौजू पर मुताला करके पता चला कि इबादत की तो बेशुमार किस्म है जिनमें से हमें पता भी नहीं चलता और हम कर रहे हैं, लेकिन अगर दिल में नियत है और वो काम कर रहे हैं आपको फिर सवाब जो है वो उठते बैठते इंशाल्लाह हासिल होता रहेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी और आपकी ये ज़िंदगी भी बेहतर करे, आखरत भी अच्छी करे, ईमान पे रहें, इस्लाम पे रहें, और ईमान पर ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी मौत लाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आप सब लोगों को नेक अमल की तौफीक से नवाज़े।